क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि छींक आते ही आंखें अचानक बंद हो जाती है? अगर हाँ, तो आज का ये फैक्ट मिस मत करना, क्योंकि इसके पीछे का रीजन बहुत इंटरेस्टिंग है। दरअसल जैसे ही नाक के अंदर कोई डस्ट, पोलन या कचरा जाता है, तो वहाँ की नर्स तुरंत हमारे ब्रेन को अलर्ट भेजती है। ब्रेन तुरंत एक्शन में आता है और एक पावरफुल स्नीज रिफ्लेक्स एक्टिव कर देता है। इससे हमारे चेस्ट और सांस लेने वाली मसल्स एक साथ मिलकर हवा को सुपर फास्ट स्पीड से बाहर फेंकती है, और इसी जबरदस्त प्रेशर और रिफ्लेक्स के चक्कर में आंखों के आसपास की मसल्स भी सिकुड़ जाती है। बस यही वजह है कि छींकते वक्त आंख ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। तो अगली बार जब छींक आए और आंखें बंद हो, तो समझ जाना ये आपकी बॉडी का खुद को सेफ रखने का ऑटोमेटिक सिस्टम है। वैसे आपको एक बार में लगातार कितनी छींक आती है, 1, 2 या उससे ज्यादा? नीचे कमेंट में बताओ।